हेलो। नमस्ते सर, सीएम हेल्पलाइन में आपका स्वागत है। बताइए मैं आपकी क्या सेवा कर सकती हूँ। मैडम हमें एक जने की शिकायत करनी। हाँ सर बताइए, आपको किसकी शिकायत करनी है। मोदी जी की। मोदी जी की? हाँ मोदी जी की। मोदी जी ने क्या अपराध किया है? मोदी जी ने बहुत बड़ा अपराध करो। वे हमसे वादा कर गए थे कि चुनाव तक वे हमारी शादी करवा दें, लेकिन उनने अभी तक अपना वादा पूरा नहीं करो, वो चुनाव निपट गओ। सर आप मुझे बताइए, मोदी जी ने आपसे शादी का वादा कब किया था? 2023 में। देखिए सर, मोदी जी ने 2014 में वादा किया था कि सबको 15-15 लाख रुपए मिलेंगे, लेकिन वो अब तक नहीं मिले, तो आपकी शादी इतनी जल्दी कैसे हो जाएगी? बात तो सही है।